हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सब चीज़ की आवाज़ सुनाने जा रही हूँ। मैं हूँ एलिफेंट। मैं हूँ बिल्ली। मेरी आवाज़ सुनोगे? सुनो तो। तू काली है क्या? जब मैं म्याऊं करूँगी तब तक देखना मेरे कान बच्चों। और मेरी आवाज़ भी सुनोगे? मैं भी जब बोलूँगी तब तक मेरे कान देखना, जीभ को देखना। बच्चों आप सुनो मेरी आवाज़। बाऊ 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 बाऊ। हाँ। और मैं हूँ सुअर। मेरी आवाज़ भी सुनो।